ये है ब्लैक कॉकटू, काले पंख, मजबूत चोंच और बेहद तेज नजर वाला पक्षी। ये ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया के घने जंगलों में पाया जाता है, जहां ये ऊंचे पेड़ों पर रहता है। ब्लैक कॉकटू की चोंच इतनी ताकतवर होती है कि ये सख्त बीज और नट्स आसानी से तोड़ देता है। ये पक्षी बेहद समझदार होता है और अपने झुंड के साथ आवाजों से संवाद करता है। खतरे के समय ये तेज आवाज निकालकर बाकी कॉकटू को सतर्क कर देता है। लेकिन जंगलों की कटाई इसके अस्तित्व के लिए सबसे बड़ा खतरा बन चुकी है।